ये है रजनीगंधा का बल्ब। एक बल्ब से हम चाहें तो कितने सारे प्लांट बना सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही तेज़ी से मल्टीप्लाई होता रहता है। और रजनीगंधा का फूल जब खिलता है तो बहुत ही अच्छी खुशबू होती है, और एक बड़ा सा स्टिक निकलता है, उसमें सारे फूल निकलते हैं और बुके में काम आता है। तो इस प्लांट को तो ज़रूरी लगाइए। कहीं से भी एक बल्ब मिल जाए तो लेके आइए, या नर्सरी से लेके आइए। बस एक ही बल्ब काफ़ी है, इससे हम बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं।